Dear, in this video, I am going to start new topic, electric dipole when placed in a uniform electric field. That means torque on a dipole in a uniform electric field. Dear, this is uniform electric field. This is uniform electric field E. Okay, and when the dipole placed in this uniform electric field, this is dipole. Okay, here minus Q charge and here plus Q charge. Due to positive charge, force experience along the direction of E. And this is the direction of force. Okay, force. Suppose this is F1. And due to negative charge, force experience opposite to the direction of E. Okay, this is F2. What is the magnitude of force? F1 equal to QE. And F1 equal to QE and F2 equal to minus QE. Okay. What is the direction of dipole moment? Direction of dipole moment is always negative to positive. Negative to positive. This is the direction of dipole moment. Negative to positive. What is the length of dipole? 2L. Here length of dipole is 2L. Okay. And this is the perpendicular distance. Yeah. Suppose this point at A and this is B, then and this point is C, then BC is the perpendicular distance of these two dipole. Okay. And suppose this dipole makes angle theta with the electric field E, then this angle is also theta. Then suppose we make this triangle here ABC, angle C equal to 90 degree, and this is theta, then this is perpendicular, this is base and this is hypotenuse, and we have to calculate this perpendicular distance BC. Then BC equal to what? BC by, and here given quantity is what? AB, L. Then BC by AB is equal to P by H, and we know P by H in trigonometry sine theta. Then BC is equal to, BC equal to what? 2L here given, and BC by AB equal to sine theta. Sorry, BC, we have to find BC, and AB equal to 2L. Then BC by 2L equal to sine theta, and BC equal to what? 2L sine theta. So what is this distance? 2L sine theta. Okay. So what is force? Force experienced by, force experienced by plus Q due to E. या हम लोग ऐसे लिख सकते कि force experience on plus Q due to E equal to F1 equal to what? Plus QE along the direction of E. Force की direction क्या है? Along the direction of E. E की जो डायरेक्शन है उधर फोर्स एक्ट हो रहा है इस पॉइंट पे. ओके, नेक्स्ट है फोर्स एक्सपीरियंस्ड ऑन माइनस क्यू, दिस पॉइंट माइनस क्यू ड्यू टू ई. F2 इसको ले रहे हैं, F2 इक्वल टू माइनस क्यू ई, और ये डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स इज अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ ई. दिस इज द डायरेक्शन ऑफ ई, बट फोर्स, डायरेक्शन ऑफ फोर्स ड्यू टू माइनस क्यू,
along the E, opposite to E. Opposite to the direction of E. E. What is the net force? F net. F net equal to what? F1 plus F2. F1 plus F2. F1 equal to what? QE. And F2 equal to minus QE. Equal magnitude ka force dono point pe act ho raha hai. Lekin opposite direction ho raha hai. Due to this, this is cancel out and F net equal to 0. Net force 0 hai. Net force agar 0 hai, to hum, we can say acceleration bhi kya hoga? Acceleration bhi 0. Means no translatory motion. No translatory motion of this dipole. Means ye dipole jo hai translatory motion nahi karega. Yahan se yahan nahi uth ke aa sakta. Yahan se yahan nahi aa sakta. Okay? But equal and opposite force act kar raha hai. Means here equal and opposite force forms couple. Due to this dipole rotate and experience torque experience करेगा. ये equal and opposite force जो act हो रहा है, equal and opposite force, ये क्या करेगा? यहाँ पे इसको rotate करेगा. ये linear motion तो नहीं होगा, क्योंकि net force zero है, but equal and opposite force act हो रहा है. तो equal and opposite force जब act होगा, तो ये dipole क्या होगा? Rotate करेगा. Okay? And due to this rotation, torque will experience. What is torque? Torque is defined as the magnitude of either force into perpendicular distance. ठीक है, टर्क को टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं. टाउ इक्वल टू मैग्नीट्यूड ऑफ आइदर फोर्स, तो एफ इक्वल टू व्हाट? क्यूई है, तो हम लोग बोल सकते हैं क्यूई. और परपेंडिकुलर डिस्टेंस मैंने यहां पे फाइंड किया है, दिस इज बीसी इज परपेंडिकुलर डिस्टेंस. ये जो बीसी है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो रहा है. बीसी को हमने कितना फाइंड किया? 2l sin थीटा. ओके, देखिए, तो टर्क इक्वल टू क्या हुआ? टाउ इक्वल टू, हम लोग बोल सकते हैं इसको क्यू इंटू 12 को एक साथ में लिख रहे हैं, क्यू इंटू 12 और ई साइन थीटा. ऐसा इसलिए रख रहे हैं क्योंकि हम लोग जानते हैं, वी नो क्यू इंटू 12 इक्वल टू पी. दिस इज डाइपोल मोमेंट. व्हाट इज डाइपोल मोमेंट? चार्ज इंटू डाइपोल लेंथ. देन दिस टर्क बिकम्स PE sin theta. This is the magnitude of torque. जब भी sin theta होता है, तो हम लोग जानते हैं sin theta, P और E के बीच में अगर sin का relation है, तो ये कैसा होगा? Cross product होगा, या हम ऐसे बोल सकते हैं कि in vector, torque experience P cross E, in vector form. Okay, means torque is a vector quantity. We know torque is a vector quantity means it has magnitude as well as direction. What is the direction of the two cross vector? Always perpendicular to these two vectors. So direction of torque is perpendicular
परपेंडिकुलर टू द प्लेन, हम लोग परपेंडिकुलर टू द प्लेन बोल सकते हैं, या हम बोलेंगे कि अगर ये P है, दिस इज P एंड दिस इज A, तो दिस इज द, ये हो जाएगा क्या परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर होगा, ये हम लोग ऐसे बोल सकते हैं. एंड व्हाट इज द SI unit of torque is, torque equal to what? Torque is defined as magnitude of force into distance. Force का SI unit क्या होता है? Newton. और distance का क्या होता है? Meter. Newton meter. Perpendicular magnitude of force into distance. Force का Newton होता है और distance का क्या होता है? Meter. तो SI unit हम बोल सकते हैं Newton meter. अब मैंने यहाँ पे देखा कि टर्क जो डिपेंड कर रहा है थीटा, वेर थीटा इज द एंगल बिटवीन व्हाट, एंगल बिटवीन द डाइपोल मोमेंट एंड पी. तो यहाँ से हम लोग केस बना सकते हैं, केस इफ थीटा इक्वल टू, अगर जीरो डिग्री मेंशन कर रहे हैं, हम ये सिचुएशन ले सकते हैं. दिस इज द ई, ओके, एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ डाइपोल मोमेंट पी. ये पी का डायरेक्शन है, ठीक है. इसको थोड़ा सा और बड़ा मैं मेंशन करते रहा हूँ. ये पी की डायरेक्शन है डाइपोल मोमेंट की, और यहाँ पे डाइपोल प्लेस कर रहे हैं माइनस क्यू और ये प्लस क्यू, ठीक है. ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है. ये डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन हमेशा निगेटिव से पॉजिटिव होता है. यहाँ पे थीटा क्या हो रहा है? थीटा जीरो, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है. ये डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, दोनों के डायरेक्शन सेम हो रहा है. जब दोनों के डायरेक्शन सेम हो तो थीटा जीरो होगा. तो इस केस में हमारा टर्क क्या होगा? टाउ इक्वल टू पी साइन जीरो, और साइन जीरो का वैल्यू क्या होता है? जीरो होता है. तो टाउ इक्वल टू जीरो, ठीक है. इसके इस कंडीशन में जो टर्क जीरो हो रहा है, इस केस में हम लोग बोल देंगे कि ये जो डाइपोल है वो स्टेबल कंडीशन में होगा. इसको हम लोग बोलते हैं स्टेबल कंडीशन, स्टेबल कंडीशन, स्टेबल कंडीशन, ओके. इफ थीटा इक्वल टू 90 डिग्री प्लस कर दे तो क्या होगा? देखिए नेक्स्ट केस हम लोग ले सकते हैं. दिस इज ई और ये डाइपोल, माइनस क्यू प्लस क्यू, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ डाइपोल मोमेंट. देन थीटा क्या हो रहा है? थीटा 90 डिग्री. यहाँ थीटा 90, देन टाउ इक्वल टू पी साइन 90. साइन 90 का वैल्यू क्या होता है? 1. टाउ इक्वल टू व्हाट? पी ई. साइन 90 का वैल्यू पी ई क्या होता है? 1 होता है. तो ये टर्क इस केस में क्या होगा? मैक्सिमम टर्क एक्सपीरियंस होंगे, मैक्सिमम टर्क, मैक्सिमम टर्क विल एक्सपीरियंस, ठीक है. ऐसे और भी केसेस हो सकते हैं. यहाँ पे हम और भी केस, दिस इज 1 एंड केस 2. केस थ्री में और भी हम लोग केस ले सकते हैं. जैसे थर्ड केस में हम लोग बोल सकते हैं इफ थीटा इक्वल टू, अगर हाफ टॉर्क जो ओरिजिनल मैग्नीट्यूड है उसका हाफ होना चाहिए, तो थीटा हम लोग को 30 डिग्री लेना होगा, क्योंकि साइन 30 का हमारा पता होता है. दिस इज द, अगर सपोज दिस थीटा इक्वल टू 30 डिग्री है और दिस इज माइनस क्यू और दिस इज प्लस क्यू एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ डाइपोल मोमेंट, इन दिस केस टाउ इक्वल टू पी साइन 30, साइन 30 डिग्री, और टाउ इक्वल टू होगा पी साइन 30 का वैल्यू 1/2 होता है. तो ये हाफ, इस केस में हाफ ऑफ द ओरिजिनल. एक और थीटा इक्वल टू हम 180 ले सकते हैं. अगर थीटा 180 लेते हैं तो फोर्थ केस में देखिए, इफ थीटा इक्वल टू 180 डिग्री, देन दिस इज द डायरेक्शन ऑफ व्हाट? इलेक्ट्रिक फील्ड ई, एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ डायपोल मोमेंट, दिस डायरेक्शन, ये माइनस क्यू और यहाँ पे प्लस क्यू, देन टाउ इक्वल टू पी साइन 180. साइन 180 का वैल्यू भी जीरो होता है, तो ये जीरो होगा. लेकिन इस केस में और इस केस में क्या डिफरेंस होगा? थीटा जब जीरो लिया तब भी टर्क जीरो होगा, थीटा 180 ले रहे हैं तो भी यहाँ पे जीरो हो रहा है. दोनों में डिफरेंस है कि ये स्टेबल कंडीशन है और दिस इज अनस्टेबल कंडीशन है. दिस इज अनस्टेबल कंडीशन, अनस्टेबल कंडीशन. अनस्टेबल कंडीशन का मतलब क्या है? कि अगर थोड़ा सा भी डाइपोल को अगर हम एक सर्टेन एंगल पे फिट करते हैं, तुरंत रीस्टोर होने की कोशिश करेगा अपने पोजीशन पे, स्टेबल होने की कोशिश करेगा.
तो ये दिस इज अनस्टेबल कंडीशन. तो ये है व्हाट हैपेंड व्हेन द डाइपोल प्लेस इन अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, इट विल एक्सपीरियंस अ टर्क. एनी नेट फोर्स एक्सपीरियंस, नेट फोर्स इज जीरो. इफ नेट फोर्स इज जीरो देन नो ट्रांसलेटरी मोशन ऑफ दिस डाइपोल. ओके, तो इसको नोट डाउन कर लेंगे. ये केस भी डिफरेंट ओरिएंटेशन, ये फोर कंडीशन 1, 2, 3 एंड 4, ये डिफरेंट ओरिएंटेशन है डाइपोल और इलेक्ट्रिक फील्ड का. ओके, इसको नोट डाउन कर लें.